संगो वीडियो पूरी देखा करो, साडा भरा मकैनो के लाइक शाइक भी मारा करो। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज हम खोलने लगे हैं वो 336 का क्लच प्लेट खोल के चेक करेंगे इसमें क्या इशू है। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, लाइक लाजमी कर दिया करें यार। काफ़ी दोस्त हैं जो लाइक नहीं करते बिल्कुल ही, बस वीडियो ऑन करके छोड़ देते हैं, लाइक नहीं करते। अच्छा तो ये हम अभी लगे हुए हैं, खोल रहे हैं क्लच, ये गियर उतार रहे हैं। गियर उतरता है तो फिर आपको आगे चेक करवाते हैं। ये गियर उतर रहा है। जी तो दोस्तों गियर हमने उतार लिया नीचे। ये भी लड़का खोल रहा है फिंगर प्लेट, कुछ लोग प्रेशर प्लेट भी कहते हैं इसे। अभी ये प्रेशर प्लेट खोल के क्लच प्लेट बाहर निकालते हैं, फिर आपको दिखाते हैं आगे की सूरत हाल, इशू क्या निकलता है इसमें। ये अभी फिंगर खुलेगी तो पता चलेगा। जी तो दोस्तों ये फिंगर हमारी खुल गई। हमने इसको ऊपर संगली डाल ली है, क्योंकि यह फिंगर जो है ना काफ़ी वज़नी होती है। आप में से भी जो कोई मैकेनिक भाई है वज़नी काम जो है एहतियात से किया करें। ये अभी निकाल लिया हमने, ये फिंगर प्लेट नीचे उतार ली। तो ये आप देख सकते हैं लेदर इसके टूट गए हैं, क्लच प्लेट के लेदर टूटे हुए हैं। ये अभी हम आपको बाहर निकाल के दिखाते हैं। अभी ये देखें जी, इसका तो स्प्रिंग भी टूटे हुए हैं, क्लच प्लेट के लेदर में फंस गए थे, ये क्लच फ्री नहीं हो रहा था। तो ये आप देख सकते हैं, ये फिंगर हमने बाहर निकाल लिए इसकी। ये देखें जी, ये क्लच प्लेट के हालात चेक करें इसके। क्लच कहाँ से फ्री होना था, स्प्रिंग निकल के फंस गया था। तो ये आप देख सकते हैं फ्राई व्हील में काफ़ी ज़्यादा लाइनें पड़ी हुई हैं, काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया ये फ्राई व्हील, ये बहुत ज़्यादा डाउन हो गया। अभी हम इसको भी फेस करवाएंगे, तो फिंगर प्लेट को और फ्राई व्हील दोनों को फेस करवाएंगे। अभी खराद वाले के पास लेके चलते हैं। ये आगे जी खराद वाले के पास, ये पहले इसको टूल लगा रहा है, फिर ग्राइंड करेगा। तो ये अभी टूल लग रहा है इसको, यहाँ पे काफ़ी टाइम लगने वाला है। तो आगे जब ग्राइंड होगा तो फिर हम आपको दिखाएंगे। अभी ये टूल लग रहा है तो इनको हम इनका काम करने देते हैं। ये देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डाउन। जी तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे फ्राई व्हील ग्राइंड हो रहा है। काफ़ी जो है खराद वाले उनके पास वो बड़ी मशीन होती है ग्राइंड के लिए, इन्होंने ये ग्राइंडर के साथ ही लगाया हुआ है ग्राइंड वाला सिस्टम। तो ये इसी के साथ ग्राइंड कर रहे हैं। तो ये मैंने देखा, इसका फेस काफ़ी अच्छी तरह ग्राइंड हो रहा है। तो आगे आपको दिखाते हैं। ये हमारा फ्राई व्हील तो तकरीबन हो चुका है, ग्राइंड हो गया, ये उतारने लगे हैं। ये जी फ्राई व्हील रेडी हो गया, उतार के नीचे ले आए हैं इसे बाहर।
अभी वो फिंगर प्लेट को लगा रहे हैं टूल वगैरह, तो वो भी तैयार हो जाती है तो फिर आगे की मुकम्मल वीडियो आपको बाद में दिखाते हैं। ये जी तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये फिंगर प्लेट, इसको भी टूल वगैरह लगा रहे हैं। तो ये भी अभी हो रही है तैयार। तो यहाँ पे काफ़ी अंधेरा है इसीलिए वीडियो शॉर्ट। तो ये हमारा फिंगर और ये फ्राई व्हील दोनों रेडी हो चुके हैं, तैयार हो चुके हैं। ये आप देख सकते हैं, फ्राई व्हील काफ़ी ज़्यादा ख़राब था इसलिए थोड़ा, तो फिंगर थोड़ी सी ठीक थी। ये अभी फिटिंग हमने स्टार्ट कर दिया, फ्राई व्हील लगा लिया है। अब आके गाड़ी को ये फिटिंग हो रही है जी, अभी फ्राई व्हील फिटिंग कर रहे हैं। तो आगे आपको दिखाते हैं जैसे जैसे फिटिंग हो रही है। जी तो दोस्तों ये अभी क्लच प्लेट हम फिटिंग कर रहे हैं। क्लच प्लेट नई मंगवा ली थी, नई क्लच प्लेट। ये जी भाई ऊपर से फिंगर प्लेट पकड़ा रहे हैं, हमारे ड्राइवर भाई हैं ये। लाएं जी, मैं इसको कह रहा था मेरे ऊपर ना गिरा देना, काफ़ी वज़नी है ये। अभी मैंने, चलो जी, ये अभी फिटिंग हो रही है। जो भी किसी भाई को किसी चीज़ में चाइना वाली या किसी भी गाड़ी का कोई मसला पेश आए तो वो पूछ सकता है हमसे। मेरा नंबर वीडियो के स्टार्ट में होता है। तो ये हमने क्लच प्लेट जैनियन मंगवाई थी कंपनी से, ये अभी हम इसकी फिटिंग कर रहे हैं। तो आगे आप देखते जाएं फिटिंग कैसे होती है। जी तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये फिंगर हमारी फिट हो चुकी है। ये मैं इसको टाइट कर रहा हूँ फिंगर के काबले। इसकी क्लच प्लेट जो है ना, वो बिल्कुल इसको सीधा रखना पड़ता है क्योंकि गियर चढ़ाने में फिर आसानी होती है। अगर ये क्लच प्लेट की लाइन थोड़ी सी भी इधर उधर होगी तो ये गियर नहीं फिर चढ़ने वाला, इसलिए ये ज़रा थोड़ा सा मेन काम होता है इसमें। और ये आप ये बैरिंग वाला लॉक देख सकते हैं, काफ़ी लोग जो है ना ये बैरिंग इसमें फंसा लेते हैं पहले ही, तो फिर इनको भी गियर चढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा तंगी होती है। तो हम ये लॉक खोल देते हैं और गियर चढ़ा के बैरिंग उधर फंसा लेते हैं चिलम पे। तो जब ये गियर चढ़ जाता है तो फिर इसको आगे दबा के लॉक कर देते हैं। तो वो
इस वीडियो में मैंने नहीं बनाया शॉर्ट, फिर कभी जो है ना वो मैं आपको बता दूंगा नीचे से लॉक कैसे बंद करते हैं, नीचे से हाथ डाल के। तो ये अभी हमारी फिंगर हो गई है, टाइट हो गई है तकरीबन। तो अभी इसके बाद हम गियर चढ़ाएंगे। चल रुक जी। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं गियर हमारी फिटिंग हो गई है मुकम्मल। तो ये जो भी थोड़ा बहुत काम रहता है ये मुकम्मल कर लेते हैं अभी। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करेंगे और गियर को मुकम्मल सारा सामान लगा के फिर गाड़ी जो है ना चेक करवाते हैं ड्राइवर को। ओके, अल्लाह हाफिज़। हाँ जी साहब जी, मुंह से बाहर काटे नहीं रहा चल ठीक है जाओ। वीडियो देखने का शुक्रिया और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना। ओके, अल्लाह हाफिज़।